तेज धूप में एक अकेला हरा पेड़ खड़ा है। उस पेड़ पर कई रंग बिरंगे तोते रहते हैं। सुबह की धूप पेड़ की टहनियों से छन कर आती है। सभी तोते टहनियों पर बैठे गीत गा रहे हैं। आसमान नारंगी और धूल भरा हो जाता है। रेगिस्तान की जमीन फटने लगती है। तोते बेचैन हो जाते हैं। सभी तोते उड़कर पानी ढूंढने निकलते हैं। दूर तक उड़ते हैं मगर कहीं पानी नहीं मिलता। कुछ तोते थककर गिर पड़ते हैं। शाम का समय, सभी तोते थके हुए उसी पुराने पेड़ पर लौट आते हैं। मित्रा सबको देखता है। उसकी आंखों में आंसू है। सभी तोते अपनी आंखें बंद करके अंतिम बार गीत गाते हैं। सूरज की रोशनी में उनके रंग हल्के पड़ने लगते हैं। कई महीने बाद आसमान पर बादल छा जाते हैं। रेगिस्तान में पहली बार बारिश होती है। वही पुराना पेड़ फिर से हरा हो जाता है।